तो प्यारे बच्चों ये देखो यहाँ पर तो प्यारे बच्चों एक डंपर है और देखो इस वाले डंपर के पीछे यहाँ पर भी एक डंपर खड़ा हुआ है। बहुत बढ़िया। और देखो प्यारे बच्चों यहाँ पर ये देखो यहाँ पर भी एक और डंपर है और देखो यहाँ पर भी। चलो बच्चों इनकी काउंटिंग करते हैं। यहाँ पर ये क्या डंपर हैं? 1 2 3। अरे 3 डंपर ये रहे और चौथा ये रहा। बहुत बढ़िया। देखो बच्चों यहाँ से तो ये वाले डंपर इस वाले गड्ढे से मिट्टी लेकर जाने वाले हैं। चलो बच्चों हम देखो पहले इस वाले डंपर के ऊपर मिट्टी भरेंगे। ये देखो यहाँ से खुदाई कर कर चलो भरेंगे। ये देखो अरे वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से ये देखो हम खुदाई कर कर मिट्टी को भर रहे हैं डंपर में। ये देखो फावड़े से। अरे वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से ये देखो हम मिट्टी को भर रहे हैं। ये देखो अरे वाह। देखो बच्चों हमने तो देखो इस वाले डंपर में तो मिट्टी भरकर कंप्लीट कर दिया। और देखो बच्चों इसमें भर देंगे। ये देखो यहीं से खुदाई कर कर ये देखो। अरे वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से ये देखो हम डंपर में मिट्टी भर रहे हैं। ये देखो अरे वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से ये देखो हम मिट्टी को भर रहे हैं। ये देखो अरे वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों यहाँ पर इस वाले डंपर में मिट्टी भर दी और देखो इसमें भी। अब देखो बच्चों इसमें भरनी होगी। ये देखो इसमें भी भरेंगे यहाँ से खुदाई कर कर। ये देखो अरे वाह। ये देखो बच्चों कितने अच्छे से हम मिट्टी को भर रहे हैं। ये देखो अरे वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों मिट्टी को भरेंगे हम। ये देखो बहुत बढ़िया। देखो बच्चों कितने अच्छे से ये देखो हमने इस वाले डंपर में मिट्टी भर दी है। अब देखो बच्चों इसमें भरेंगे। ये देखो यहीं से। अरे वाह बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और खुदाई कर कर मिट्टी भरते रहेंगे इसमें। ये देखो अरे वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों हमने इसमें भी भर दिया है मिट्टी। चलो बच्चों अब देखो हमने इस वाले डंपर में मिट्टी भर दी है और देखो इसमें भी भर दी है और देखो यहाँ पर इस वाले डंपर में भी भर दी है और देखो यहाँ पर इस वाले में भी। चलो बच्चों अब देखो एक एक कर कर यहाँ से डंपर जाएंगे। ये देखो पहले ये वाला डंपर जाएगा। चलो तुम जाओ यहाँ से। जाओ जाते रहो जाते रहो। अरे वाह देखो बच्चों यहाँ से एक डंपर चला गया। अब देखो बच्चों ये वाला डंपर जाएगा। जाते रहो तुम भी जाओ जाओ। अरे वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों यहाँ से तो 2 डंपर चले गए हैं। अब देखो बच्चों यहाँ पर ये वाला डंपर है। चलो अब तुम भी जाते रहो। अरे वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों यहाँ से एक और डंपर चला गया। अब देखो बच्चों यहाँ पर ये वाला डंपर। चलो तुम भी जाते रहो। अरे वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों यहाँ से तो चारों डंपर मिट्टी लेकर चले गए। तो बच्चों आज तो देखो बहुत मज़ा आया वीडियो में। मिलते हैं अगली वीडियो में। तो बाय बाय।